आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार चिकन मसाला की रेसिपी। मुझे उम्मीद है कि जब ये रेसिपी आप ट्राई करेंगे तो ये रेसिपी आपकी बहुत अच्छी बनेगी। और इस रेसिपी को जब मैंने भी ट्राई किया था तो ये रेसिपी मेरी भी बहुत अच्छी बनी थी। चलिए जी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सारा और आप देख रहे हैं सारास कुकबुक यूट्यूब चैनल। चलिए जी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिया मैंने पतीली में तेल, और तेल डालने के बाद मैंने उसके अंदर डाले थे तकरीबन 2 बड़े प्याज लिए थे मैंने, और इनको मैंने चॉप कर लिया था। इनको चॉप करने के बाद आप इनको बस इतना पकाएंगे कि ये ट्रांसपेरेंट हो जाएं। आपने इनको कलर वगैरह नहीं देना। उसके बाद जी मैंने फिर डाला अदरक और लहसुन की पेस्ट। अदरक और लहसुन की पेस्ट जो थी वो मैंने दोनों एक एक चमची डाली थी। और उसके बाद जी इनको बस इतना पकाना है कि जो अदरक लहसुन की पेस्ट है उसके अंदर से हल्की सी खुशबू आनी शुरू हो जाए, यानी कि थोड़ा सा पक जाए अदरक और लहसुन, और बस हल्का सा कलर तब्दील हो। उसके बाद जी मैंने उसके अंदर डाले थे टमाटो प्यूरी, यानी कि मैंने 2 टमाटर लिए थे और उनको बग़ैर पानी डाले मैंने उनको अच्छी तरह से पीस लिया था। और उसके बाद जी मैंने इसको डाला और इसको डाल के मैंने कुछ देर के लिए पकाया। ये सब मैं तेज़ आंच पे कर रही हूँ क्योंकि अभी हम पकाई कर रहे हैं, तो इस वजह से सब कुछ तेज़ आंच पे ही मैं पकाऊंगी। उसके बाद जी मैंने आपके सामने डाला इसके अंदर टमाटो पेस्ट। थोड़ी सी मैंने टमाटो पेस्ट डाली थी कलर के लिए। उसके बाद जी उसके अंदर मैंने डाले चिकन मैंने डाली थी। इसको मैंने जूलियन काटा था और जूलियन काट के इसको मैंने डाला, और इसको मैंने इतनी देर पकाया कि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। और आपके सामने आपको दिखा भी रही हूँ, इसको मैंने जूलियन कट जो था वो मैंने करके डाला था। इससे ये फ़ायदा होगा कि जो चिकन है वो जल्दी पक जाएगी, और आपको ज़्यादा जो देर है वो किचन में नहीं खड़ा होना पड़ेगा, ज़्यादा देर पकाना नहीं पड़ेगा। ऑल्दो बहुत गर्मी है, तो इसलिए मैंने सोचा कि आसान सी जो रेसिपी है वो आपके साथ शेयर की जाए। अब जी मैं डालने जा रही हूँ सीजनिंग, जिसमें मैंने डाला नमक मैंने डाला था तकरीबन सवा चमची, 1 चमची, और उसके ऊपर मैंने 1/4 डाली थी। उसके बाद जी मैंने डाला इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर। यहाँ पे आप कश्मीरी लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने डाली थी थोड़ी सी हल्दी, और अब मैं डालने जा रही हूँ स्वीट चिली सॉस और चिली गार्लिक सॉस। इन दोनों सॉसेस को डाल लेंगे और उसके बाद भी आप इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये दोनों सॉसेस जो है आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट बनता है। और ये चिकन मसाला ज़रा थोड़ा सा हट के मसाला जो है वो बनेगा, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि जब आप ये ट्राई करेंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा। कुछ देर इसको तेज़ आंच पे पकाएंगे। उसके बाद जी मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाला था ताकि जो मसाला है वो ज़रा थोड़ा सा पक जाए, और जो कंसिस्टेंसी है वो अच्छी सी जो है वो तैयार हो जाएगी। ये पीछे बहुत थिक सा गाढ़ा गाढ़ा सा जो मसाला वो रह जाएगा। थोड़ी सी देर के लिए मैंने इसको ढक के हल्की आंच पे पकाया था, तकरीबन 10 मिनट के लिए। उसके बाद जी आपने देखा जो पानी था वो बिल्कुल गायब हो गया था, यानी कि खुश्क हो गया था, और जो तेल था वो ऊपर आ गया। मैंने अच्छे से इसको थोड़ा सा और भून लिया था। उसके बाद जी मैंने इसके अंदर डाली हरी मिर्च के बाद मैंने डाला इसके अंदर हरा धनिया, और मैंने थोड़ा सा डाला था गरम मसाला। गरम मसाला थोड़ा सा डालिएगा, बिकॉज़ गरम मसाला डालने से ये होगा कि इसका जो कलर है वो तब्दील हो सकता है। बहुत अच्छा जो कलर आया था मसाले का वो चेंज ना हो, उसके लिए आप गरम मसाला जो है वो थोड़ा सा ही डालिएगा। मैंने इसको डिश आउट किया और ऊपर मैंने गार्निश किया इसको हरे धनिए के साथ। मुझे उम्मीद है कि रेसिपी आप जब ट्राई करेंगे आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। मुझे उम्मीद है कि मेरे चैनल पर और भी जो रेसिपीज़ है वो आप देखते होंगे। कमेंट्स में मुझे बताया करें कि रेसिपी में आप मज़ीद और मुझसे क्या सीखना चाहते हैं। मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी में, उस वक्त तक अल्लाह निगहबान।